शब्दों की जो एक बगिया है, जहाँ बहती छंदों की नदियाँ हैं, मैं वही बसेरा करती हूँ, कवि हूँ, भावों से कविता बनती हूँ। नमस्कार, मैं अनामिका आप सभी दर्शकों का कवि गोष्ठी के इस विशेष कार्यक्रम में स्वागत करती हूँ। आज हमारे साथ कुछ ऐसी कवित्री हैं जिन्होंने शब्दों के जालों से बहुत अच्छी अच्छी रचनाएँ बुन रखी हैं। आइए एक एक कर उनसे मैं आपको मिलवाती हूँ। नीता शेखर जी, नमस्कार। मनीषा जी, नमस्कार। निर्मला जी, नमस्कार। कविताओं के संग सम्माहित हो, आइए शुरू करें इस विशेष कवि गोष्ठी को। तमाम उम्र निकल जाती है रिश्तों के ताना बाना बुनने में, मगर पल भर नहीं लगता इन्हें बिछड़ने में। सबसे पहले मैं नीता शेखर जी से आग्रह करूंगी कि वो अपनी प्रस्तुति हमारे बीच रखें। धन्यवाद। मैं नमन करती हूँ इस मंच को और माँ सरस्वती और गणेश जी को, और मैं अपनी रचना शुरू करती हूँ। तमाम उम्र निकल जाती है रिश्तों के ताना बाना बुनने में, बनते बनते जब बनता है रिश्ता बहुत कुछ पीछे छूट जाता है। बनते बनते जब बनता है रिश्ता बहुत कुछ पीछे छूट जाता है। ऐसा ही कुछ रिश्ता था हमारा तुम्हारा, जब तक समझ पाते आगे चल पड़ा जमाना, जब तक समझ पाते आगे चल पड़ा जमाना। ना हम रहे ना हम, ना तुम रहे ना तुम, दूर तलक देखा तो तम ही तम था। खुशियाँ मिली जो घुटन बन के छा गई, साथ रहकर भी हम जुदा हो गए। खुशियाँ मिली जो घुटन बन के छा गई, साथ रहकर भी हम जुदा हो गए। तमाम उम्र निकल जाती है रिश्तों के ताना बाना बुनने में, प्यार तेरा रेत की तरह झड़ गया, प्यार तेरा रेत की तरह झड़ गया। जो सुनहरे ख्वाब थे सब लुट गया, जो सुनहरे ख्वाब थे सब लुट गया। गम की अंधेरी रात छाई है, गम की अंधेरी रात छाई है, मगर जुगनुओं को देख हंसते और मुस्कुराते हैं, मगर जुगनुओं को देख हंसते और मुस्कुराते हैं। तमाम उम्र निकल जाती है रिश्तों के ताना बाना बुनने में, तमाम उम्र निकल जाती है रिश्तों के ताना बाना बुनने में। वाह, बहुत खूब आपने कहा। एक तुम्हारा होना क्या से क्या कर देता है, बेसुबा छत दीवारों को घर कर देता है। अब मैं मनीषा जी से आग्रह करूंगी कि वो अपनी कविता मनप्रीत हमारे बीच रखें। लोगों के समक्ष रख रही हूँ अपनी कविता मनप्रीत। वाणी के वाण चला, वाणी के वाण चला, वाण से ही प्राण मना, रस से संसार बना, जीवन की जान रसना, जीवन की जान रसना। कुछ कहने को मीत, कुछ कहने को मीत, गा रहे कितने गीत, सज रहे शहर प्रीत, तुम मेरे मन प्रीत, तुम मेरे मन प्रीत। शब्द सोच सोच चुने, शब्द सोच सोच चुने, मन मन योग गुने, आँख से ही बोल चुने, आँख से ही बोल सुने, मुख बस मौन चुने, भाव हृदय बोल पड़े, शब्द अनमोल तीर, तुम मेरे मन प्रीत, तुम मेरे मन प्रीत। छलकाए नैन नीर, छलकाए नैन नीर, हर ले जो सब पीर, छलकाए नैन नीर, हर ले जो सब पीर। कभी जो मिले हार, कभी जो मिले हार, धर ना ना तुम मन धीर, धर ना तुम मन धीर। प्रिय प्रेम श्रेष्ठ स्वयं चुने, प्रेम श्रेष्ठ स्वयं चुने, कहे मन को अधीर, जीवन ये संगीत, तुम मेरे मन प्रीत, तुम मेरे मन प्रीत। गुण अवगुण है भरा, गुण अवगुण है भरा, मन एहसास बड़ा, गुण अवगुण है भरा, मन एहसास बड़ा। रख ना हिसाब जरा, झूठ का ना पाठ पढ़ा, कहे सुने सब सही, कहे सुने सब सही, बोल मीठे बस यही, तुम मेरे मन प्रीत, तुम मेरे मन प्रीत। धन्यवाद। दिखा कर प्यार के दिन चार, तुम सीमा पर जा पहुंचे, लुटा कर जान, तुम तो हिंदुस्तान से प्यार कर बैठे। कितना कठिन सफर है एक वीर वधु की जीवन, आइए सुनते हैं निर्मला जी की इस कविता में। माँ सरस्वती को नमन।
मंच को नमन करते हुए मैं अपनी रचना सुना रही हूँ। शीर्षक है शहीद की पत्नी। हाथों की मेहंदी थी खिली खिली, धुला मांग का सिंदूर, नव विवाहिता के जीवन से पति हो गए हैं दूर। नैनों में आंसू भरे हैं, जिंदगी जीने को मजबूर, पीछे खड़े हैं मात पिता दुख दर्द लिए भरपूर, पीछे खड़े हैं मात पिता दुख दर्द लिए भरपूर। अपना जीवन त्यागूं या देखूं मात पिता का हाल, मैं जाऊं फिर कौन करेगा उनकी साज संभाल। जिनके युवा पुत्र ने छोड़ा है चौथे पन में साथ, मुक्त हो सकूंगी क्या मैं करके उनको आज अनाथ। सप्तपदी के बंधन मैं कैसे भूलूं जो लिए तुम्हारे साथ, कर्तव्य तुम्हारे सभी निभाऊंगी दिलाया था तुमको विश्वास। जीवन मुझसे है मांग रहा तुम्हारे प्रेम का प्रतिदान, सात जन्म का साथ अपना मुझे तुम पर है अभिमान। रखूंगी मान सिंदूर का प्रियतम, बनू तुम्हारा स्वाभिमान, पुत्र वधु नहीं पुत्र मन में लूंगी जग में तुम्हारा स्थान। जिंदगी एक सफर है मेरा, अब मंजिल पाना है शेष, प्रियतम देना तुम आशीष, मैं कर पाऊँ राह विशेष, मैं कर पाऊँ तय राह विशेष, मैं कर पाऊँ तय राह विशेष। धन्यवाद। सिलसिला आज भी वही जारी है, तेरा हर ख्याल मेरी शाम पे भारी है। नीता जी से मैं आग्रह करूंगी कि वो अपनी रचना खोजती रहूं कहाँ प्रस्तुत करें। कितना खोजू कैसे खोजे, खोजती फिरू कहाँ, छुपा छुपी मत करो आ जाओ अब तो सामने, समय ने आज पुकारा है। कितना खोजू कैसे खोजू, खोजती फिरू कहाँ, छुपा छुपी मत करो आ जाओ अब तो सामने, समय ने आज पुकारा है। मत जाओ आओ मिलकर हम अपनी जहाँ बसाएं, बनकर मीत बन जाएं सदा एक दूसरे का प्रेम गीत, बनकर मीत बन जाएं सदा एक दूसरे का प्रेम गीत। कितना खोजू कहाँ खोजू कैसे खोजू, खोजती फिरूँ मैं कहाँ। मिलना बिछड़ना नियम है जीवन का, तुम कुछ आगे बढ़ो हम कुछ आगे बढ़े, तुम कुछ आगे बढ़ो हम कुछ आगे बढ़े, हो जाएगा जीवन सफल। कितना खोजू कैसे खोजू, खोजती फिरू कहाँ। साथ तुम्हारा पाकर हम हो जाएंगे धनवान, आजा मेरे जीवन साथी एक दूजे के दिया बाती, साथ कभी न छूटे हमारा जन्मों जन्मों तक रहे सदा। साथ तुम्हारा पाकर हम हो जाएंगे धनवान, आजा मेरे जीवन साथी एक दूजे के दिया बाती, साथ कभी न छूटे हमारा जन्मों जन्मों तक रहे सदा। कैसे खोजू कितना खोजू, खोजती फिरूँ कहाँ, जीवन के अंतिम क्षण में देखती रहूँ, जीवन के अंतिम क्षण में देखती रहूँ तुझे, अखियों से दूर जाते जाते, अखियों से दूर जाते जाते अपने दामन में खुशियाँ भर दूँ, अपने दामन में खुशियाँ भर दूँ, इतना उपकार तुम करना, अपने दामन में खुशियाँ भर दूँ इतना उपकार तुम करना। कैसे खोजू कितना खोजू, खोजती फिरूँ कहाँ, थक गई हूँ खोजते खोजते, चल पड़ी हूँ दूसरी जहाँ में, इतनी सी गुजारिश है। थक गई हूँ खोजते खोजते, चल पड़ी हूँ दूसरी जहाँ में, इतनी सी गुजारिश है। कर लेना याद कभी मुझे, कर लेना याद कभी मुझे इस दुनिया के झमेले में, कर लेना याद मुझे कभी इस दुनिया के झमेले में। बचपन में गोद में खिलाया, सीने पर सर रख कर सुलाया, आपके चले जाने से आपकी यादों ने हर दिन मुझे रुलाया। मैं मनीषा जी से आग्रह करूंगी कि वो अपनी कविता पिता की स्मृति प्रस्तुत करें। बहुत बहुत धन्यवाद मैडम। बचपन में गोद में खिलाया, सीने पर सर रख कर सुलाया, आपके जाने के बाद हर दिन आपकी यादों ने रुलाया। अब मनीषा जी से आग्रह करूंगी कि वो अपनी कविता स्मृति पेश करें। बहुत बहुत धन्यवाद मैम। पिता की स्मृतियों को नमन करती हूँ
और आप लोगों के समक्ष एक कविता रख रही हूँ, पिता की स्मृति। मधुरिम यादें फिर छलक पड़ी, पलकों की कोरें भींग गईं। मधुरिम यादें फिर छलक पड़ी, पलकों की कोरें भींग गईं। उनकी छवि ही हमें मुस्काई और रोम रोम को सींच गई, और रोम रोम को सींच गई। यश कीर्ति की कोई चाह न थी, यश कीर्ति की कोई चाह न थी। कल्याण निमित्त थी सुकृतियाँ, पीयूष उदधि थे आप कवि, पीयूष उदधि थे आप कवि। कविताएं हृदय की उर्मियाँ, कविताएं हृदय की उर्मियाँ। अक्षर ब्रह्म के आराधक आप, अक्षर ब्रह्म के आराधक आप। सफल साधना सिद्धियाँ, अक्षर ब्रह्म के आराधक आप। सफल साधना सिद्धियाँ। मानव लोक कल्याणार्थ, मानव लोक कल्याणार्थ। नव गीत नव नित आयाम की रचनाएं, नव गीत नव नित नव आयाम की रचनाएं। शांति दूत याचक बनकर, शांति दूत याचक बनकर। अमर संदेश दिया विश्व को, जग को भुलाकर जगहित हेतु, जग को भुलाकर जगहित हेतु। चिर साधना करते रहे, चिर साधना करते रहे। धन्यवाद। बहुत खूबसूरत। अपनी वाणी से जन जन ने हिंदी को तराशा है, अपने देश की गौरव है, भविष्य की आशा है। अब मैं निर्मला जी से आग्रह करूंगी कि वो अपनी कविता पेश करें। धन्यवाद। मेरी कविता के ये का शीर्षक है, हिंदी बने हमारी राष्ट्रभाषा। है हर हिंदुस्तानी की आज यही अभिलाषा, है हर हिंदुस्तानी की आज यही अभिलाषा। हिंदी बने हमारी अपनी राष्ट्रभाषा। हिंदी है महान अपनी आन बान और शान, हिंदी है महान अपनी आन बान और शान। नहीं चाहिए हमें अब उधार की भाषा, नहीं चाहिए अब हमें अब उधार की भाषा। अपनी भाषा संस्कृति से होती अलग पहचान, अपनी भाषा से उन्नति की चढ़ेंगे हम सोपान। नहीं करेंगे अब हम अंग्रेजी की कभी गुलामी, नहीं करेंगे अब अंग्रेजी की हम कभी गुलामी। हिंदी को माथे सजा होगा जागृत अपना सोया अभिमान, हिंदी को माथे सजा होगा जागृत अपना सोया अभिमान। हिंदी है सबसे न्यारी हर भाषा की रानी, हिंदी है सबसे न्यारी हर भाषा की रानी। फिर क्यों हम बनाए हैं अंग्रेजी को पटरानी। हिंदी पढ़ने लिखने में लगती है कितनी प्यारी, हिंदी पढ़ने लिखने में लगती है कितनी प्यारी। अंग्रेजी बढ़ाती है हर पल तो अपनी हैरानी, अंग्रेजी बढ़ाती है हर पल तो अपनी हैरानी। धन्यवाद। बहुत अच्छा। कांटों से घिरा रहता है फिर भी गुलाब खिला रहता है। अब मैं नीता जी से आग्रह करूंगी कि वो अपनी कविता गुलाब सुनाए। है कमाल का गुलाब का फूल, है कमाल का गुलाब का फूल। कांटों से घिरा है फिर भी खुशबू बिखेरता है, कांटों से घिरा है फिर भी खुशबू बिखेरता है। चाहत की निशानी है गुलाब का फूल, चाहत की निशानी है गुलाब का फूल। मगर कांटों में भी छुपी एक कहानी है, मगर कांटों में भी छुपी एक कहानी है। जिंदगी भी गुलाब की तरह है, जिंदगी भी गुलाब की तरह है, जिसमें गुलाब की खुशबू के साथ साथ कांटे भी हैं, जिसमें गुलाब की खुशबू के साथ साथ कांटे भी हैं। टूटा हुआ गुलाब बहुत कुछ कर जाता है, टूटा हुआ गुलाब बहुत कुछ कर जाता है। कभी जिंदगी में प्यार तो कभी गम दे जाता है, टूटा हुआ गुलाब बहुत कुछ कर जाता है। कभी जिंदगी में गम तो कभी प्यार दे जाता है। कहते हैं गुलाब मोहब्बत का पैगाम है, कहते हैं गुलाब मोहब्बत का पैगाम होता है। मगर कभी कभी कांटे चुभो कर दर्द भी देता है, मगर कभी कभी कांटे चुभो कर दर्द भी देता है। सच तो यह है कि कांटों से निखर कर ही गुलाब फूलों का राजा कहलाता है, सच तो यह है कि कांटों से निखर कर ही गुलाब फूलों का राजा कहलाता है। वैसे ही आशिकी की आशिकों की मोहब्बत कांटों से निकल कर ही परवान चढ़ता है, वैसे ही आशिकों की मोहब्बत कांटों से निकल कर ही परवान चढ़ता है। जैसे सुख और दुख जीवन का हिस्सा है,
जैसे सुख और दुख जीवन का हिस्सा है, वैसे ही गुलाब कांटे भी एक दूसरे के हिस्सा है। वैसे ही गुलाब और कांटे भी एक दूसरे के हिस्सा है। कांटों से घिरकर गुलाब हंसी बिखेरता है, कांटों से घिरकर गुलाब हंसी बिखेरता है। वैसे ही अपने जीवन को गुलाब की तरह ले लो, वैसे ही अपने जीवन को गुलाब की तरह जी लो। कुछ लम्हों की है ज़िंदगी, कुछ लम्हों की है ज़िंदगी, जी लो इसको गुलाब की तरह। कुछ लम्हों की है ज़िंदगी, जी लो इसको गुलाब की तरह। महकते रहो सबके जीवन में, महकते रहो सबके जीवन में गुलाब की खुशबुओं की तरह, महकते रहो सबके जीवन में गुलाब की खुशबुओं की तरह। नमस्ते, धन्यवाद। अब तो पिंजरे में बसर हो रहा है, अब तो पिंजरे में बसर हो रहा है। ख्वाहिशें भी निकल सी रही हैं, खामोशियाँ सहर कर रहा है। अब मेरा गांव शहर हो रहा है। आइए, मनीषा जी से आग्रह करती हूँ कि वो अपनी अगली प्रस्तुति रखें। गांव शहर होना चाहता है, देखिए क्या वेदना है। गांव शहर होना चाहता है, पक्की सड़कें सुख सुविधा से परिपूर्ण, भीड़ भाड़ में अपनी पहचान खोना चाहता है। गांव शहर होना चाहता है, गांव शहर होना चाहता है, पक्की सड़कें सुख सुविधा से परिपूर्ण, भीड़ भाड़ में अपनी पहचान खोना चाहता है। गांव शहर होना चाहता है, दो वक्त की सांसों का मोहताज बन, शहर की तरह ऊंचाई और अहंकार के 10 माले से 100 माले पर चढ़ कामयाबी की मिसाल होना चाहता है। गांव शहर होना चाहता है, गांव शहर होना चाहता है। कभी धुआं और धुंध शीत में कोहरे का ओढ़े लिहाफ ठिठुरता सिकुड़ता, गर्मी में हवा के लिए तरसता, ताप से झुलसता, वातानुकूलित परिवेश सा उन्नत पहचान होना चाहता है। गांव शहर होना चाहता है, गांव शहर होना चाहता है। अब बेतहाशा भाग रहा है रातों रात अब जाग रहा है, अब बेतहाशा भाग रहा है, रातों रात अब जाग रहा है। विकास के नशे में डूबा आदतन पहने लिबास, छोड़ पुराने रीति संस्कार, विचार व्यवस्था को त्याग, शहर बनने की होड़ में आधुनिकता का गुलाम होना चाहता है। गांव शहर होना चाहता है, गांव शहर होना चाहता है। धन्यवाद। मैं मनीषा जी से आग्रह करूंगी कि वह अपनी कविता पतझर हमारे दर्शकों को सुनाए। बहुत बहुत धन्यवाद आदरणीय। और अभी पतझड़ का मौसम भी है और वसंत अभी गया है, तो देखिए किस पतझड़ के बारे में मैं आप लोगों को बता रही हूँ। गिर रहे हैं ख्यालों के मुरझाए सूखे पत्ते, गिर रहे हैं ख्यालों के मुरझाए सूखे पत्ते। तेज हवाएं फिर यादें ताज़ा कर गईं। लगता है बदल रहा है दिल का मौसम। तेरे आने से शायद बहार आ जाए। मन की शाखाओं पर अटके पुराने दुख अवसात वेदना के यह पत्ते, मन की शाखाओं पर अटके पुराने दुख अवसाद वेदना के यह पत्ते। नव कोपलों के फूटने का अहलाद, झूम हवाओं के संग उड़ जाएं कहीं। शाखाओं के तन पर फिर से हरियाली की चादर ओढ़ाकर, अंबर भी से पवन मुस्काए, आस उम्मीद का काश वसंत आ जाए। एक पतझड़ दिल के अंदर छाया है, बाहर आने की एक आहट लाया है। फिजाओं ने बदली है फिर से करवट, लगता है बदल रहा है मेरे दिल का भी मौसम।
लगता है बदल रहा है मेरे दिल का भी मौसम। धन्यवाद। बहुत सुंदर। जी चाहता है इन खूबसूरत कविताओं के सागर में डूबी रहूं, मगर वक्त इजाज़त नहीं दे रहा। फिर मिलूंगी आपसे कुछ ऐसी ही खूबसूरत रचनाओं के साथ। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। नमस्कार। नमस्कार। नमस्कार।